आज हम सुबह उठ के देखते हैं कि मेरे गाड़ी का तो हो गया था टायर ही पंचर। फिर उसी पंचर गाड़ी पे बैठ के हम आ जाते हैं टायर वाली शॉप पे। टायर वाली शॉप पे आके तो मालूम ही पड़ता है कि मेरा गाड़ी का तो टायर ही पूरा ख़राब हो गया। फिर वहाँ से हम डलवाते हैं गाड़ी में नया टायर। नया टायर डलवाने में लग रहा होता है टाइम, तो हम वहाँ बैठ के वेट कर रहे हैं। फिर टायर लग जाने के बाद हम गाड़ी लेके आ जाते हैं घर। फिर शाम में हम अनदी चल जाते हैं क्रोमा, हम लोग को लेना होता है घर के लिए माइक्रोवेव। फिर वहाँ से हम लोग माइक्रोवेव का बिलिंग कराते हैं और हनी जब तक देख रही होते हैं एयर फ्रायर अपने लिए। फिर 5-10 मिनट ऐसे ही टाइम पास करते हुए हम लोग आ जाते हैं डिश वॉशर देखने, जो कि हम लोग को लेना नहीं होता। फिर वहाँ से अपना अच्छा खासा बिलिंग करा के हम लोग निकल जाते हैं घर के लिए। रास्ते में आते टाइम फिर हम लोग देखते हैं घर के लिए लाइट्स। यहाँ तो